हाय गाइस, मैं डॉक्टर परवीन झानी उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं बात कर रही हूँ खांसी की, कफ की। पेशेंट जब भी खांसता है तो छाती को पकड़कर खांसता है। क्यों? क्योंकि खांसते खांसते उसे छाती में दर्द होने लगता है। ऐसा लगता है कि छाती के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, इसीलिए वो छाती को पकड़कर ही खांसता है। तो ऐसी कंडीशन में ब्रायोनिया 200 4-5 ड्रॉप्स दिन में 3 बार 1 वीक तक लगातार लेते रहें तो बिल्कुल फायदा होगा। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और कर लीजिए चैनल को भी सब्सक्राइब।